हेलो दोस्तों, मैं पंकज कुमार आप लोग को स्वागत करते हैं जय तुलसी मैया चैनल पर। तो दोस्तों, मैं आप लोग को बताऊंगा इस वीडियो में साउंड इफेक्ट कहां से डाउनलोड करें। बहुत आसान तरीका से दोस्तों, बहुत आसान तरीका से बताएंगे। साउंड इफेक्ट हंसने वाला या रोने वाला या और कुछ मतलब म्यूजिक वाला कहां से डाउनलोड करें साउंड इफेक्ट हम बताएंगे इस वीडियो में। दोस्तों, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों के पास शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। दोस्तों, इस वीडियो में बताएंगे जैसे ये देखिए ये साउंड इस तरह का साउंड सुनने के लिए और डाउनलोड करने के लिए कहां से डाउनलोड करें, इस वीडियो पर बने रहे और वीडियो को लास्ट से देखें, शुरू से लास्ट तक, तभी आप लोगों को समझ में आएगा ये साउंड कैसे डाउनलोड करें। बहुत आसान तरीका है दोस्तों, चुटकी एक मिनट में डाउनलोड हो जाएगा। तो दोस्तों, ज्यादा देर न कीजिए, वीडियो को स्टार्ट करते दोस्तों, अभी हम स्क्रीन पर आ गए हैं। स्क्रीन पर आने के बाद दोस्तों, सबसे पहले कहाँ जाना है देख लीजिए। वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा दोस्तों। ये देखिए क्रोम ब्राउज़र, यह दोस्तों क्रोम ब्राउज़र है। सब खेला इसी में है, इसी से डाउनलोड करेंगे दोस्तों साउंड इफेक्ट। जितना भी हंसने वाला, रोने वाला, कानने वाला, जितना भी इसी से डाउनलोड करेंगे। क्रोम ब्राउज़र में जाना है दोस्तों, इस पर क्लिक करना है। क्रोम ब्राउज़र पर क्लिक करने के बाद दोस्तों, ये देखिए ये सर्च आइकन है, ये सर्च आइकन, इस पर क्लिक करना है। सर्च आइकन पर क्लिक करना है। सर्च आइकन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों, यहाँ लिखना है माई स्टैंड। आप लोग यहाँ ध्यान से देखें, 1 मिनट में डाउनलोड कीजिएगा दोस्तों, 1 मिनट में, और कोई वीडियो देखने का ज़रूरत ही नहीं पड़ेगा। यहाँ लिखिए माई स्टैंड। ये देखिए दोस्तों, पहले ऑलरेडी हम यूज किए हैं। ये देखिए माई स्टैंड है, इस पर हम क्लिक कर देते हैं माई स्टैंड पर। माई स्टैंड पर क्लिक करने के बाद दोस्तों, कितना सारा देखिए खुल गया। देखिए ये सब साउंड ही है दोस्तों। फर्स्ट ये है दोस्तों वैन बूम साउंड, इसको क्लिक करते हैं। एक बार सुनाते हैं दोस्तों एक साउंड, इस तरह आवाज़ करता है। ये देखिए, और देखना है दोस्तों, एक से एक आवाज़ है। ये देखिए हरा वाला, रेड वाला, ये देख लीजिए, एक से एक से दोस्तों। अब कोई भी सॉन्ग यहाँ से ले सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। इमोशनल डैमेज। वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए। अभी मेन काम अभी होगा दोस्तों, कैसे डाउनलोड करना है अभी आप लोग को बताएंगे। वीडियो को कट नहीं कीजिएगा। ये देखिए दोस्तों, मान लीजिए इसको हम डाउनलोड करना है, इसको डाउनलोड करना है। तो जो नीचे लिखा हुआ है दोस्तों, जो नीचे लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है वैन बूम, इस पर क्लिक करना है। नीचे लिखा हुआ पर क्लिक करना है। ये कट कर देते हैं। नीचे लिखा हुआ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों, ये देखिए डाउनलोड MP3, इस पर क्लिक कर देना दोस्तों। डाउनलोड MP3 पर ऑलरेडी दोस्तों ये मेरा डाउनलोड है, इसलिए डाउनलोड नहीं करेंगे, आप लोग कर लीजिएगा। हम दूसरा कर लेंगे दोस्तों। बैक जाते हैं दोस्तों। बैक जाने के बाद मान लीजिए ये कर लेते हैं, इसको डाउनलोड करेंगे। तो फिर वही नीचे लिखा हुआ पर करेंगे, क्लिक करेंगे। उसके बाद स्क्रॉल करके ऊपर जाएंगे दोस्तों। ऊपर जाने के बाद ये डाउनलोड MP3 पर क्लिक करेंगे। क्लिक कर दिया दोस्तों। ये भी डाउनलोड है दोस्तों, ये भी डाउनलोड है, समझे। फिर भी डाउनलोड कर लेते हैं एक ठो। ये देखिए दोस्तों, क्लिक कर रहे हैं, डाउनलोड हो गया, समझे दोस्तों। तो दोस्तों, इसी तरह वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों। और कोई भी प्रॉब्लम हो यूट्यूब या फेसबुक के, कोई प्रॉब्लम टेक्निकल के बारे में, तो डिस्क्रिप्शन में नंबर है दोस्तों, उस पर मैसेज कीजिए। व्हाट्सअप है दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं, आप लोग को 1 घंटा के अंदर सॉल्व करके दिखाएंगे। तो वीडियो के ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर करें दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में।